Good morning, students. So today we are going to learn about nourishing beverages. What are nourishing beverages? So nourishing beverages is the third category of non-alcoholic beverages. First we studied stimulating beverages, then we studied refreshing beverages. This is the third category, nourishing beverages of non-alcoholic beverages. So these are those beverages which provide essential nutrients and help in nourishment of our body. Okay, nourishing beverages are fortified with vitamins and minerals. Examples are milkshakes, juices, syrups, squash, malted beverage like Bonvita and Boost, etc. So, juice ki definition padhenge. Juice is prepared by mechanically squeezing or macerating fresh fruits or vegetables. So, maceration ek process hota hai. Theek hai, usko mash karna. Ye basically wine mein use kiya jata hai ki uska, for example, grape wagaira ko usko mash karke, uska pulp wagaira nikal ke usko juice mein convert karna. So, juice mechanically squeeze jo hai, उससे फ्रेश फ्रूट या वेजिटेबल को जब स्क्वीज करते हैं मैकेनिकली हीट के एप्लीकेशन के बिना जूस वैसे बनता है. ठीक है, पॉपुलर जूसेस इंक्लूड बट आर नॉट लिमिटेड टू एप्पल, ऑरेंज, प्रून. मतलब दीज आर द कैटेगरी ऑफ जूसेस. कौन कौन सी होते हैं? कैरेट, टोमेटो, एप्पल, स्ट्रॉबेरी, क्रैनबेरी. जूसेस आर ऑल्सो यूज फॉर कॉकटेल्स एंड मिक्सिंग विद स्पिरिट्स. ओके, वेरियस कॉकटेल्स जूसेस आर यूज. You say any, you take any major cocktail, so juices are used. For example, screwdriver, orange juice is used. Orange juice with vodka. So, there are some cocktails, there are many cocktails where juices are used. Fruit juices can be fresh or preserved. So, canned, aapne dekhe honge, fresh bhi dekhe honge. Canned mein aapka bottle bhi aati hai, tetra pack bhi hai. Tetra pack wo hota hai, jo bada packet hota hai juice ka. Jo aapne dekha hoga, 110, 120 rupees mein milta hai. Okay? So, isme 1 liter ki packing aati hai, 750 ml ki packing bhi aati hai. Tomato juice and carrot juice are from vegetable family that fall under the category of nourishing drinks. Or tomato juice or carrot juice, wo vegetable family se vegetable family ke juice aate hain. Theek hai, jo ki nourishing drinks ke andar fall karte hain iski category. Because isme vitamins and minerals hame milte hain. Service of juices. Juices are served with or without ice. Aap ice ya ice ke bina highball glass mein, Tom Collins glass mein ya Paris goblet glass mein serve kar sakte hain. प्री-पोर्ड ग्लास, ग्लास जो है पहले से प्री पोर करके पीछे से लाया जाता है डिस्पेंस बार से. टेबल पे कोस्टर रखा जाता है और राइट हैंड साइड से गैस के सर्व किया जाता है. स्ट्रॉ होल्डर प्लेस किया जा सकता है. ठीक है, स्ट्रॉ होल्डर यूजली हम प्लेस कर देते हैं. इट मे बी प्लेस्ड. फ्रेश फ्रूट जूसेस जो है उन्हें सॉल्व सर्व किया जाता है हाईबॉल ग्लास में. ठीक है, और उन्हें अंडरलाइनर के साथ सर्व किया जाता है. टीस्पून दिया जाता है साथ में और शुगर सिरप सर्व्ड सेपरेट की जाती है. ठीक है, टीस्पून इसलिए क्योंकि फ्रेश फ्रूट जूसेस में जो है उसका पल्प वगैरह या उसका कुछ आ सकता है, तो वो टीस्पून के साथ उसको करने के लिए. एंड शुगर सिरप जो है सेपरेटली सर्व की जाती है और स्ट्रॉ होल्डर भी रख सकते हैं आप. ओके, प्रिजर्व्ड फ्रूट जूसेस आर सर्व्ड इन 8 oz ग्लास. 1 oz इज 30 ml. एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, प्रिजर्व्ड फ्रूट जूसेस जो होते हैं उन्हें 8 oz के ग्लास में जो है उन्हें सर्व किया जाता है अंडरलाइनर के साथ. सो उनका शुगर कंटेंट हाई होता है तो उसमें शुगर डालने की जरूरत नहीं होती. प्रिजर्व जूसेस वो होते हैं जो कैन जूसेस होते हैं. ठीक है, सो सिरप, सिरप इज अ थिक एंड विस्कस लिक्विड. विस्कस लिक्विड मतलब जो इजीली फ्लो ना करे. कंटेनिंग अ लार्ज अमाउंट ऑफ डिसॉल्व शुगर. सो 60 to 65% ब्रिक्स. तो इसमें क्या होता है, ये एक डिसॉल्व शुगर होते हैं. 60 to 65% ब्रिक्स होता है. तो ब्रिक्स क्या होता है कि शुगर होती है, शुगर कंटेंट होता है एक्वो सोल्यूशन का. तो ब्रिक्स इसको बोलते हैं. ओके, शुगर कंटेंट ऑफ एक्वो सोल्यूशन. शोइंग लिटिल टेंडेंसी फॉर क्रिस्टलाइजेशन ऑफ डिसॉल्व शुगर. सिरप एक थिक ऐसा लिक्विड यूजली फ्लो ना करे जिसमें लार्ज अमाउंट ऑफ डिसॉल्व शुगर हो, 60 to 65%, बट उसमें लिटिल टेंडेंसी हो क्रिस्टलाइजेशन की ऑफ डिसॉल्व शुगर. मतलब शुगर जो है उसमें दिखे ना. ठीक है, मेन यूज की क्यों यूज किया जाता है, कॉकटेल्स बनाने के लिए, फ्रूट कप्स बनाने के लिए, सोडा वाटर के साथ मिक्स करने के लिए, कोई ड्रिंक बनाने के लिए इसे यूज किया जाता है सिरप को. ठीक है, इसमें फ्लेवरिंग एजेंट्स होते हैं. सो कौन कौन से फ्लेवर्स में आते हैं, ये आता है आलमंड फ्लेवर में, कैसिस ब्लैक करंट में. ओके, सिट्रोनेल में जो कि लेमन होता है, फ्रैम्बोइज जो कि रेस्बेरी होती है, ग्रेनेडाइन जो कि पोमेग्रेनेट होता है. तो कौन कौन से फ्लेवर में आता है, ऑर्गियात, कैसिस, सिट्रोनेले, फ्रैम्बोइज, ग्रेनेडाइन, सैरीज, ये सारे फ्लेवर्स में आता है सिरप्स. ठीक है, इसे वेरियस ड्रिंक्स बनते हैं, मॉकटेल्स एंड कॉकटेल्स बनते हैं. सर्विस कैसे होती है, जो प्रिपेयर ड्रिंक्स है उन्हें हाईबॉल या टॉम कॉलिंस ग्लास में सर्व किया जाता है और स्ट्रॉ होल्डर इज प्लेस्ड ऑन द टेबल. नेक्स्ट इज स्क्वाश. सो स्क्वाश आप सबने ये सुना होगा,
स्क्वाश टर्म यू मस्ट हैव, आपके घरों में भी पड़ा होगा स्क्वाश। तो स्क्वाश क्या होता है? स्क्वाश एक हाईली स्वीटेंड और कंसंट्रेटेड पल्प ऑफ फ्रूट्स होता है, ठीक है। फ्रूट के पल्प से हाईली स्वीटेंड, इसको जो हाईली स्वीटेंड मीठा होता है फ्रूट के पल्प से बनाते हैं, जिसे लिक्विड के साथ डाइल्यूटेड किया जाता है वाटर के साथ पीने से पहले। आपने स्क्वाश देखी होगी, रोज स्क्वाश है ना, पाइनएप्पल स्क्वाश, डिफरेंट स्क्वाशेस आते हैं जो गर्मियों में यूजुअली इंडिया में और बेसिकली बहुत ज्यादा कंज्यूम होती हैं, ये घर घर में पड़ी होती हैं, ठीक है, और इजिली अवेलेबल होती हैं स्क्वाश। स्क्वाश इज क्रिएटेड बाय मिक्सिंग वन पार्ट कंसनट्रेट विथ फोर पार्ट ऑफ वाटर, एक पार्ट स्क्वाश का और चार पार्ट वाटर के, ठीक है। उसको डायरेक्टली ग्लास में डाला, जग में डाला या मग में डाल लिया, ठीक है। इसके अलावा स्क्वाशेस को दे आर ऑल्सो मिक्स विद स्पिरिट्स और कॉकटेल्स, कॉकटेल्स या स्पिरिट्स के साथ भी डालते हैं। कॉमन फ्लेवर कौन कौन से मिलते हैं देखिए आप, पेपरमिंट, लेमन, ब्लैक करंट, लेमन लाइम, समर फ्रूट्स, उसके अलावा पीच, स्ट्रॉबेरी, पैशन फ्रूट, कस्टर्ड एप्पल, कीवी फ्रूट, ये सारे फ्लेवर्स आपको स्क्वाश के मिल जाते हैं। अब इसकी सर्विस कैसे करनी है? व्हाइल टेकिंग ऑर्डर फॉर स्क्वाश, गेस्ट प्रेफरेंस ऑफ मिक्स शुड बी नोटेड, कि गेस्ट ने उसके साथ क्या मिक्स करना है, आइस लेनी है कि क्या लेना है, ठीक है। एग्जाम्पल, गेस्ट में प्रेफर ऑरेंज स्क्वाश विद सोडा, मिक्सर होता है जो उसके साथ मिक्स करने वाला, उसमें सोडा होता है, आइस होता है, ठीक है। तो गेस्ट ने उसके साथ क्या मिक्स करना है, गेस्ट बोल सकता है कि ऑरेंज स्क्वाश को सोडा के साथ ले आइए, तो आपको गेस्ट की प्रेफरेंस को जो है ध्यान में रखना है। नाउ दिस इज द डिटेल्ड प्रोसीजर ऑफ हाउ टू सर्व अ स्क्वाश। सबसे पहले जो है, यू हैव टू मेजर अ स्क्वाश इन 12 ओज ग्लास। 12 ओज ग्लास कौन से होते हैं? टॉम कॉलिन्स हाई बॉल प्रेफरेबली, चलो बियर गॉबलेट भी हो सकता है, ओके। दीज 3 ग्लासेस कैन बी देयर और वन ऑफ दीज। सो आइस बकेट विथ टोंग, आपने आइस बकेट लेनी है टोंग के साथ, उसमें आइस भरनी है, साथ में टोंग लेना है, ठीक है। और टोंग वो होता है जिससे आप आइस को उठाते हैं, ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू अबाउट दैट। जग ऑफ चिल्ड वाटर, सोडा शिप ऑन, चिल्ड मिनरल वाटर एज पर गेस्ट प्रेफरेंस, एक जग लेना है आपने ठंडे पानी का, सोडा ले लेना साथ में, चिल्ड मिनरल वाटर ले लेना है, जैसे भी गेस्ट की प्रेफरेंस होगी, गेस्ट तीनों में से कुछ भी डाल लेगा। कोस्टर लेना है, स्ट्रॉ लेना है, आपने स्ट्रॉ होल्डर रख देना टेबल पे, कोस्टर रख देना सेंटर में, ठीक है, कवर के सेंटर में रख देना है, राइट हैंड साइड से गेस्ट की सर्विस करनी है, ठीक है। आपने ग्लास रखना है स्क्वाश वाला, जिसमें स्क्वाश है वो ग्लास रखना है आपने कोस्टर के ऊपर, ओके। देन आपने गेस्ट को पूछना है आइस डालनी है कि नहीं, आस्क द गेस्ट इफ ही शी विशेस टू हैव आइस, इफ यस प्लेस आइस बकेट नेक्स्ट टू द ग्लास एंड एड आइस, टॉप इट अप विद सोडा, चिल्ड वाटर, मिनरल वाटर एज पर द ऑर्डर, वॉट एवर द गेस्ट सेज यू हैव टू टॉप इट अप द सोडा और आइदर द चिल्ड वाटर और आइदर द मिनरल वाटर, यू हैव टू आस्क द गेस्ट, देन टेक अवे द आइस बकेट, इफ ऑर्डर्ड विद सोडा और मिनरल वाटर, सोडा सिफॉन एंड मिनरल वाटर बॉटल शुड बी लेफ्ट ऑन द टेबल। सोडा सिफॉन इज डिकेंटर की सोडा जिसमें जाता है, वो आपने अगर अगर सोडा के साथ गेस्ट ने ऑर्डर किया या मिनरल वाटर के साथ, तो आपने सोडा या मिनरल वाटर बॉटल वहीं पे ही छोड़ के आ जानी है टेबल पे, यू डोंट हैव टू ब्रिंक इट बैक अलॉन्ग विद यू। फ्रूट कॉर्डियल एंड मॉल्टेड बेवरेजेस। फ्रूट कॉर्डियल क्या होता है? इट इज अ फ्रूट स्क्वैश फ्रॉम विच ऑल सस्पेंडेड मैटर इज एलिमिनेटेड एंड इज क्लियर। तो बेसिकली इट इज अ डेरिवेटिव ऑफ स्क्वैश, इट इज अ फ्रूट स्क्वैश जिससे सारे सस्पेंडेड मैटर एलिमिनेट करके क्लियर किए जाते हैं, ठीक है, वो होते हैं फ्रूट कॉर्डियल। इट इज फिल्टर्ड एंड क्लेरिफाइड यूजिंग फाइनिंग एजेंट्स। सो कॉर्डियल जो है स्क्वाश से बनती है, वो स्क्वाश ही है जिसको कि और फिल्टर किया जाता है, क्लेरिफाई किया जाता है फाइनिंग एजेंट्स यूज करके, एंड देन इसमें प्रिजर्वेटिव ऐड किए जाते हैं जैसे कि सोडियम बेंजोएट। देन कम्स माल्टेड बेवरेजेस। माल्टेड बेवरेजेस आप सबको पता होंगी, दो दिस इज अ टेक्निकल टर्म फॉर दैट। माल्टेड बेवरेजेस कौन कौन सी हैं? बॉर्नविटा, माइलो, ओवल्टाइन, कॉम्प्लान, हॉर्लिक्स, ये सारे माल्टेड बेवरेजेस में आते हैं। दीज आर स्वीटेंड पाउडर मिक्सिस दैट डिजोल्व रेडली इन मिल्क टू गिव अ रिच एंड होलसम ड्रिंक। आप इसे मिल्क में इंस्टेंटली घोल के यू जस्ट स्टर इट विद अ स्पून एंड देन यू कैन ड्रिंक इट, ओके। दीज आर पोर्शन इन कॉफी पॉट्स एंड सर्व इन कॉफी कप्स। आप इन्हें कॉफी पॉट्स के अंदर डाल के सर्विस करते हो, कॉफी कप के साथ सर्विस करते हो, और जैसे कॉफी का प्रोसीजर है कि आपने टी स्पून लेना है, शुगर कैंडी देनी है, कुकीज देने हैं, सेम प्रोसीजर माल्टेड बेवरेजेस का भी है, एंड दीज आर सर्व्ड हॉट, बट गेस्ट बोल सकता है कि मुझे कोल्ड भी चाहिए, तो आप उसको देन कोल्ड के हिसाब से सर्व करोगे, बट प्रेफरेबली अगर आप बोले 60% चांसेस है हॉट गेस्ट मांगे एंड देन 40%
some guests prefer ki chilled bhi, chilled get me a chilled Complan, get me a chilled Horlicks. So that depends on the order. So advantages of beverages. So these are the different categories of beverages. Or isme hum badhenge advantage kya hai? Theek hai. Do main category hamare teen hi hai. Nourishing, refreshing, and stimulating. So refreshing mein kaun kaun si aapko bataya? Lime juice ho gaya, ginger ale ho gaya, carbonated beverages jo humne padha tha, aerated and non-aerated. Ye sari beverages ka kaam hai. They are used to relieve thirst. Okay. Next is nourishing. Nourishment beverages hain. Milk ho gaya, buttermilk ho gaya, chocolate, cocoa drinks, fruit juices, glucose water, lemonade, jo hum aur bhi addition jo humne aaj padhi hai. So they help in nourishing the bodies, they provide vitamins and minerals to the body. Stimulant, tea, coffee, cocoa and chocolate beverages, they help in stimulating the system. Okay, stimulate karte hain, aapko neend nahi aati, aapko thoda push milta hai. Okay, soothing agent, warm milk and hot tea, they have a soothing effect and are used for this purpose. And appetizers, fruit juices and alcoholic drinks, agar aap limited quantity guest leta hai, so it helps in increasing the appetite and therefore food consumption of the guest. So thank you so much students, I hope aap sabko samajh gaya. In case you have doubt regarding any topic, you can contact me through telephone at any given time of the day. Thank you so much.